दोस्तों आज मैं काढ़ा पीने जा रहा हूँ क्योंकि मुझे हो गया है सर्दी और खांसी भी। तो ये देखिए काढ़ा है, आपको दिख रहा है। काढ़ा में हरसिंगार का पत्ता है, मरीच है और नमक डाला हुआ है और इसको मैं पीऊँ। सामने अभी 2 गिलास है, इसमें दोनों में मैं छानूंगा। और बस एक चाय छानना है, इससे मैं इसको छानूंगा। और मैंने ऐसा छाना कि 2 गिलास भी पैक नहीं हुए और बहुत सारा जो है गिर गया है। आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी है, देख सकते हैं ये कोको कोला है, ठीक है। पर स्वाद रहेंगे पत्ता, ये देख सकते हैं पूरा मैं छान लिया हूँ, पीऊँगा। ऐसा पीने से पहले मैं इसका स्वाद बता देना चाह रहा हूँ कि ये बहुत कड़वा होता है, आप नहीं पी पाएंगे। लेकिन मुझे आदत हो गई है, मैं दवा नहीं खाता हूँ, ऐसी काढ़ा से काम चल जाता है, मेरा बीमारी ठीक हो जाता है। तो अभी मैं इसको पी रहा हूँ। इसके लिए मुझे 3 तक गिनती आना चाहिए, उसके लिए मैं गिनता हूँ। 1 से नहीं गिनूंगा, 3 से गिनूंगा। 3, 2, 1 स्टार्ट। बहुत गर्म है, नहीं तो ठंडा तो एक ही बार पी जाता। तो से लग रहा है इसको पी लेता हूँ मैं। अच्छा लग रहा है, नहीं लग रहा है, फिर पीता हूँ। फाइनली मैंने पी लिया, आपने देखा भी। तो इस तरह आप कोई बीमारी हो तो काढ़ा पी कर इलाज कर सकते हैं। मैं दोपहर भी कल पीऊँगा, परसों पीऊँगा, 2-3 में ठीक हो जाएगा मेरा सर्दी और खांसी, ठीक है। बुखार में भी एक कारगर आता है, बुखार आए तो भी आप पी सकते हैं। धन्यवाद।